तो चारों ओर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम। रुक कर एक और बड़ी खबर की ओर। फरीदाबाद में एक बेकाबू ट्रक ने 2 लोगों की जान ले ली है। हादसा सेक्टर 22 में हुआ है और एक ट्रक सड़क किनारे स्थित ढाबे में जा घुसा। हादसे में वहां मौजूद 2 लोगों की मौके पर ही मौत हो गई है, जबकि कई अन्य लोग घायल हुए हैं। हादसे के बाद इलाके में जमकर हंगामा हुआ। लोगों ने रोड जैम किया है, कई गाड़ियों में तोड़फोड़ भी की गई है। गुस्साए लोगों को शांत कराने के लिए पुलिस ने भारी मशक्कत की है, तब जाकर कहीं घंटों के बाद रास्ता खुलवाया जा सका है। स्थानीय लोगों का आरोप है कि ट्रक इस इलाके में मुसीबत का सबब बने हुए हैं। हादसे के बाद ड्राइवर मौके से फरार हो गया। भाई साहब इतने बड़े-बड़े टरोल आते हैं।